हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट। स्वागत है आपका आर्या फिजिक्स पॉइंट पे। आज हम लोग करने वाले हैं बीएससी पार्ट थर्ड फिजिक्स पेपर 7 के ग्रुप ए का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है नॉन इन्वर्टिंग ओपी एम्पलीफायर। फिजिक्स पेपर 7B के ग्रुप बी के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है नॉन इन्वर्टिंग ओपी एम्पलीफायर। तो when the voltage source is connected between non-inverting terminal of OP amplifier and ground and its inverting terminal is connected to the ground, then the amplifier is known as non-inverting OP amplifier। ये पे क्या कर रहा है, जब वोल्टेज सोर्स इज कनेक्टेड बिटवीन नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल ऑफ OP amplifier and ground and its inverting terminal is connected to the ground, then this amplifier is known as non-inverting OP amplifier. All right, the circuit of a non-inverting OP amplifier is shown in above figure. The input voltage Vi is applied to the non-inverting terminal. The inverting terminal 1 is connected to the ground through resistance R1. रेजिस्टेंस R1 के जगह यहाँ पर ग्राउंड से कनेक्ट कर किया गया है। द पोटेंशियल ऑफ द पॉइंट G इज आल्सो Vi। ये जो पोटेंशियल है Vi यहाँ पर क्या G का भी क्या हो जाएगा Vi हो जाएगा। सिंस द OP एम्पलीफायर गेन इज infinite, the resistance RF is connected between the output terminal 3 and the inverting terminal 1। इन्वर्टिंग टर्मिनल 1 और आउटपुट टर्मिनल 3 की तरफ क्या हुआ है, रेजिस्टेंस RL है, ये सॉरी रेजिस्टेंस RF है। ऑलराइट, एंड द ए लोड रेजिस्टेंस RL इज आल्सो कनेक्टेड एट द आउटपुट। RL जो है लोड रेजिस्टेंस, ये आउटपुट से कनेक्ट कर दिया गया है। द करंट फ्लोइंग थ्रू रेजिस्टेंस R1 की जगह करंट कितना बहेगा, बहेगा -Vi/R1। एंड द करंट फ्लोइंग थ्रू द रेजिस्टेंस RF बराबर क्या हो जाएगा, Vi-V0/RF हो जाएगा। ऑलराइट, since the input impedance of OP amplifier is infinite and hence no current flows through it, hence according to Kirchhoff's current law the current flowing through resistance R1 and RF will be क्या हो जाएगा, ये दोनों सेम होगा। R1 और RF के थ्रू जितना भी करंट बढ़ेगा वो किरचॉफ से करंट लॉ के तहत क्या हो जाएगा, ये सेम होगा। तो -Vi/R1 बराबर क्या हो जाएगा, Vi-V0/RF हो जाएगा। तो -Vi/R1 इंटू RF बराबर Vi-V0 हो जाएगा। तो VO बराबर क्या हो जाएगा, V0 इक्वल टू Vi प्लस RF/RL इंटू Vi। तो VO/V0/Vi, इसको V0 बोलिए या VO बोलिए, O मतलब आउटपुट हो गया। VO/Vi इक्वल टू R1 प्लस RF/R1 हो जाएगा। हेंस द गेन ऑफ द एम्पलीफाइड क्या हो जाएगा, AV बराबर V0/Vi इक्वल टू 1 प्लस RF/R1। Since the gain of the amplifier is positive and hence it is known as non-inverting OP amplifier, out of RF equal to 0 on R1 equal to infinity, then the gain of the amplifier is unit। अगर RF हो जाए 1, RF हो जाए 0, तो R1 बराबर क्या हो जाए, R1 हो जाएगा इन्फिनिटी। ऑलराइट, देन गेन ऑफ द एम्पलीफायर क्या हो जाएगा, यूनिट हो जाएगा। Hence, such circuit is known as voltage follower or unit gain of buffer. It is clear from above that the gain of the amplifier depends upon the ratio of R1 और RF पर डिपेंड करता है क्या, गेन ऑफ एम्पलीफायर डिपेंड करता है। ऑलराइट, तो ये आपका क्या हो गया, नॉन इन्वर्टिंग OP एम्पलीफायर हो गया, एग्जाम में पूछ सकता है। ऑलराइट, तो जो भी प्रॉब्लम होगा वो कमेंट कर दीजिएगा, लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टाटा, सी यू, साइनिंग आउट।